Good morning, students. I hope you had done homework. Regular करजो એટલે reactions લખતા ફાવે આપણને. Okay? Reduction of nitrile कल पढ़ रहे थे. हमने preparations of amine start किया. And first reaction we had done nitro benzene या nitro compounds का reduction. Second is ammonolysis of alkyl halide. Disadvantage of ammonolysis of alkyl halide was it is, you know, after this ammonolysis we get mixture of amines, primary, secondary, tertiary, quaternary. So that is disadvantage because again we have to separate them. Third, we had done reduction of nitrile compounds. Dekho ek aur example. Suppose we have CH3, here CH3 and CN. Kya naam hoga iska? 1, 2 or 3, 2-methyl propane nitrile. 2-methyl propane nitrile. If it is undergo reduction with lithium aluminium hydride, or we can also use sodium and ethanol. Or we can also use catalytic hydrogenation, that is hydrogen or nickel या hydrogen or palladium. क्या मिलेगा? Hydrogen add हो गया इनपे. यहाँ triple bond होता है C और N के बीच में. दो hydrogen यहाँ पे, दो यहाँ पे add होंगे. क्या बनेगा? CH3, CH2 and NH2. 1 degree amine is obtained. It would be 2-methyl propane 1-amine. 2-methyl propane 1-amine. This is isobutyl amine. Common name क्या होगा? Isobutyl amine या फिर 2-methyl propane 1-amine. Propane 1-amine. So this is reduction of cyanide compounds or nitrile compounds. अब है next reduction of amide. Amides on reduction with lithium aluminium hydride gives amine compounds, that is primary amine compounds. So fourth reaction is reduction of amide compounds. Amide kya hote hain? RCONH2, that is called amide. RCONH2. RC double bond ONH2, that is amide. When it undergo reduction with lithium aluminium hydride, hydrogen will add here and here. So water will be the byproduct and the product will be primary alkyl amine, RNH2 plus H2. 1 degree amine will be obtained. Reduction of nitro group, reduction of cyanide group, reduction of amide, all gives primary amine. RCH2 and H2. Primary amine will be obtained. Example dekho. Suppose we have CH3CONH2. R ki jagah pe CH3 diya. Kya hai iska? Acetamide. And acetamide undergo reduction with lithium aluminium hydride. So product one say CH3, CH2, NH2. CO group will be converted into CH2. नाम होगा इथेनमाइन. इसका नाम होगा इथेनमाइन. सो अमाइड विल गिव्स प्राइमरी अमाइन ऑन रिडक्शन विथ लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड. तीन के रिडक्शन से आप अमाइन बना सकते हो. रिडक्शन ऑफ नाइट्रो कंपाउंड्स, रिडक्शन ऑफ साइनाइड कंपाउंड एंड रिडक्शन ऑफ अमाइड कंपाउंड्स. अमाइड, साइनाइड एंड नाइट्रो, all on reduction with lithium aluminium hydride gives primary amine. Okay? Benzamide ka reduction likho. Benzamide. What's the formula of benzamide? Reduction of benzamide. This is called benzamide. CONH2. Anu reduction karo lithium aluminium hydride ki. So what hai? Benzyl amine. क्या नाम है इसका?
benzyl amine. Benzyl amine plus H2O. Try to write IUPAC name of benzyl amine. Try to write IUPAC name of benzyl amine. What is IUPAC name of benzyl amine? It is 1-phenylmethanamine. Kya hoga? 1-phenylmethanamine. That is called benzyl amine. Okay. अब है एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन, प्रिपरेशन ऑफ प्राइमरी अमाइन. नोट आ सकता है इस पर, राइट नोट ऑन गैब्रियल थैलिमाइड सिंथेसिस. नेम रिएक्शन है, रिएक्शन का नाम है गैब्रियल थैलिमाइड सिंथेसिस. गैब्रियल थैलिमाइड सिंथेसिस, थैलिमाइड सिंथेसिस से प्राइमरी अमाइन बना सकते हैं अपन, और वो भी सिर्फ एलिफेटिक एरोमेटिक नहीं. दिस प्रोसेस इज यूज्ड, गैब्रियल साइंटिस्ट का नाम है, नाम से भी पूछा जा सकता है. राइट नोट ऑन गैब्रियल थैलिमाइड सिंथेसिस. 2 मार्क में या 3 मार्क में एक्सप्लेनेशन भी देना है, रिएक्शन भी देना है. दिस रिएक्शन इज यूज्ड ओनली फॉर प्रिपरेशन ऑफ एलिफेटिक प्राइमरी अमाइंस. एरोमेटिक नहीं बना सकते इससे. कौन सी रिएक्शन? एलिफेटिक प्राइमरी अमाइंस कैन बी प्रिपेयर्ड बाय दिस मेथड. सेकेंडली, इट इज अ टाइप ऑफ न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. गैब्रियल थैलिमाइड सिंथेसिस इज अ टाइप ऑफ न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. देखिए रिएक्शन क्या है. सबसे पहले अपन लेंगे थैलिमाइड. क्या होता है थैलिमाइड? रिंग C डबल बॉन्ड O और NH. दिस इज कॉल्ड थैलिमाइड. क्या बोलते हैं इसको? थैलिमाइड. PTHALI थैलिमाइड. एक थैलेमाइड हुआ करता था, ये थैलिमाइड है. थैलिमाइड किसको बोलते हैं? रिंग ऊपर ऑर्थो पोजिशन में CONH2 ग्रुप आ गए, थैलेमाइड कहवा है. थैलिमाइड अमोनिया के साथ थैलिक एसिड का रिएक्शन करते हैं तो ये बनता है. थैलिमाइड इज प्रिपेयर्ड बाय रिएक्शन ऑफ थैलिक एसिड विथ अमोनिया. वो आप कार्बोक्सिलिक एसिड वाले चैप्टर में देखना, वहां पे दिया हुआ है. सो फर्स्ट वी हैव टू यूज थैलिमाइड. इसको रिएक्शन करवाना है KOH के साथ. रिएक्शन सिंपल है, खाली स्ट्रक्चर ही बड़ा है. अल्कोहलिक KOH वी हैव टू यूज, इथेनॉलिक KOH वी हैव टू यूज. KOH को आप पानी में डिसॉल्व करते हो तो एक्वियस KOH बोला जाता है, और अगर आप KOH को अल्कोहल में डिसॉल्व करते हो तो इट इज कॉल्ड अल्कोहलिक KOH. सिंपल रिएक्शन है, क्या होगा? दिस H एंड दिस OH फॉर्म वॉटर और बन जाएगा पोटेशियम थैलिमाइड. C डबल बॉन्ड O here N and here K. क्या बोलेंगे इसको? पोटेशियम थैलिमाइड. ऐसे भी बोल सकते हैं पोटेशियम सॉल्ट ऑफ थैलिमाइड. दैट इज कॉल्ड पोटेशियम थैलिमाइड. सो फर्स्ट इट इज ट्रीटेड विथ अल्कोहलिक KOH. वॉटर बार निकल जाएगा, पोटेशियम थैलिमाइड बन जाएगा. अब इसको ट्रीट करते हैं अल्काइल हैलाइड के साथ. Rx, ये न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है. कौन है न्यूक्लियोफाइल? ये जो टर्म है, ये पोटेशियम के सिवाय ये न्यूक्लियोफाइल है. ये X को रिप्लेस कर देगा, क्या बन जाएगा? N अल्काइल थैलिमाइड. C डबल बॉन्ड O, N यहां पे आ जाएगा R. क्या बोलेंगे इसको? N अल्काइल थैलिमाइड. और बाय प्रोडक्ट KX. सो KX विल बी रिमूव्ड, N अल्काइल थैलिमाइड इज फॉर्म. अब ये जो स्टेप अपन ने लिखा है दैट इज न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन. कौन है इसमें न्यूक्लियोफाइल? ये थैलिमाइड आयन है, वो न्यूक्लियोफाइल है. अब अगर अपन यहां पे RX की जगह पे हलोरीन ले लें, क्लोरोबेंजीन या ब्रोमोबेंजीन,
तो हेलोरिन तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन देते नहीं इजीली, इजीली क्या देते ही नहीं। तो अगर अपन यहाँ पे रिंग ले ही नहीं सकते हैं तो अपन एरोमेटिक अमाइंस इस मेथड से नहीं बना सकते। वी कैन प्रिपेयर ओनली एलिफेटिक अमाइन बाय दिस मेथड बिकॉज वी कैन टेक ओनली आरएक्स ओवर हियर बिकॉज अल्काइल हैलाइड्स अंडरगो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन इजीली, आरआइल हैलाइड वोंट। बस अब इसका हाइड्रोलिसिस कर देना है जो प्रोडक्ट बना उसका एनएओएच के साथ। तो इसका अगर अपन एनएओएच के साथ 2 मोल्स एनएओएच के साथ हाइड्रोलिसिस करेंगे, हाइड्रोलिसिस तो क्या बनेगा, यहां से बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, यहां से बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, एच और एच यहां ऐड होगा एटले RnH2 फिर जैसे प्राइमरी अमाइन 1 डिग्री अमाइन बन गया प्लस NaOH है ना, एच ही ऐड हुआ, ओ एन ए इसके साथ ऐड होगा, एक ओ एन ए इधर एक ओ एन ए इधर, क्या बनेगा रिंग C(OONa), हियर ऑल्सो C(OONa), दिस इज कॉल्ड पोटेशियम थैलेमाइड, पोटेशियम थैलेमाइड। And on hydrolysis, this gives again phthalic acid. That phthalic acid is used for preparation of thalamide again. Structure बड़ा बड़ा सा है ये वाला, reaction सिर्फ इसी में हो रहा है। First this edge get replaced by K, K get replaced by R, then the bond breaks and we get primary amines. This method is only for primary aliphatic amine, not for aromatic amines. क्यों aromatic amine के लिए नहीं है? अगर एरोमेटिक अमाइन एनिलिन आपको बनाना है तो आपको यहाँ पे हेलोरिन लेना पड़ेगा और हेलोरिन न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस नहीं देते, इसलिए अपन इससे एरोमेटिक प्राइमरी अमाइन नहीं बना सकते। दिस इज ओनली फॉर एलिफेटिक प्राइमरी अमाइन्स। सो गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस यूज्ड टू प्रिपेयर प्राइमरी एरोमेटिक अमाइन्स ओनली बिकॉज इट इज अ टाइप ऑफ न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। सो दिस इज इंपॉर्टेंट, नोट पूछेंगे आपसे, आपको लिख के देना पड़ेगा। अब सपोज अपन को पूछा उसने कि गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस से इथाइल अमाइन बना के बताइए, राइट इक्वेशन फॉर प्रिपरेशन ऑफ इथाइल अमाइन बाय गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस। तो आर तो लिखने से काम नहीं चलेगा, हमको तो इथाइल अमाइन बनाने बोल रहे हैं तो हमको आर क्या लेना पड़ेगा, इथाइल क्लोराइड या इथाइल आयोडाइड जो लेना हो, लेकिन आर ग्रुप विल बी इथाइल, देन ओनली आर फाइनल प्रोडक्ट विल बी इथाइल अमाइन। सी दिस इक्वेशन इज गिवन विद आर अल्काइल ग्रुप, अल्काइल ग्रुप मे बी मिथाइल इथाइल प्रोपाइल ब्यूटाइल वॉट एवर बी, तो अपन आर से नहीं लिखेंगे, इसने आर तो अपन को इन जनरल दिया हुआ है। अब उसने हमको बोर्ड में क्वेश्चन पूछा कि इथाइल अमाइन बनाओ तो हमको आर क्या लेना पड़ेगा, इथाइल ग्रुप और सेम रिएक्शन फॉर्म को कंप्लीट करना पड़ेगा। कैसे करेंगे, लिखो क्वेश्चन, इक्वेशन फॉर प्रिपरेशन ऑफ इथाइल अमाइन बाय गैब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस। कौन सा कंपाउंड बनाना है, इथाइल अमाइन बनाना है, अभी बना देते हैं। यहां पे चेंज करना पड़ेगा हमको, क्या चेंज करना पड़ेगा, यहाँ पे इथाइल आयोडाइड C2H5 आई ले लिया, के आई बाय प्रोडक्ट हो जाएगा यार कि जब क्या जाएगा इथाइल CH2CH3 नाम हो जाएगा एन इथाइल थैलेमाइड, एन इथाइल थैलेमाइड, और यहाँ पे प्रोडक्ट क्या बनेगा इथाइल अमाइन C2H5NH2। आप लिख के प्रैक्टिस कीजिएगा, आप घर पे बनाना होमवर्क में मिथाइल अमाइन, कौन सा अमाइन, मिथाइल अमाइन बनाना है तो काई नहीं है, या मिथाइल आयोडाइड ले ले वाला, इके बेंजाइल अमाइन बनाओ, या बेंजाइल अमाइन बनावाना तो या बेंजाइल आयोडाइड ले ले वाला, अथवा बेंजाइल क्लोराइड ले ले वाला, या आयोडाइड क्लोराइड के ब्रोमाइड, ये अपने पर डिपेंड करे कयो लेवानो है, बाकी अब इतना मेथड थी तुम्हारे बनावाना। ओके सो दिस मेथड इज कॉल्ड गैब्रियल थैलेमाइड
synthesis. First, we have to treat it with KOH, potassium thalidomide, N-ethyl thalidomide, and then primary amine will be obtained. These are the methods of preparations of amine compound. Total 5 methods are there. All are important. इस पे नोट आएगा और बाकी आपको कन्वर्जन्स में काम आएंगे. ठीक है, अब हम करते हैं. सॉरी, वन मोर रिएक्शन इज देयर, हॉफमैन ब्रोमेमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन. दिस इज ऑल्सो वेरी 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 इंपॉर्टेंट. हॉफमैन ब्रोमेमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन लास्ट. Sixth method, Hoffman bromamide degradation reaction. Hoffman bromamide degradation reaction. Very important reaction. इस पे भी note आता है, right? Note on Hoffman bromamide degradation reaction. आपको note लिखना पड़ेगा इस पे. कैसे लिखेंगे देखिए, कैसे होती रिएक्शंस. इससे भी हम प्राइमरी अमाइंस बना सकते हैं. स्टार्ट करेंगे रिएक्शन विथ अमाइड कंपाउंड. देखिए कैसे रिएक्शन होता है. अमाइड व्हेन ट्रीटेड विथ ब्रोमीन एंड अल्कली, अल्कली ले रहे हैं NaOH और ब्रोमीन, इसके साथ गर्म करना है. आप NaOH की जगह पे KOH भी ले सकते हैं, सोडियम कार्बोनेट Na2CO3 भी ले सकते हैं. ऑल आर अल्कली. अल्कली आर द बेसिस दैट आर सोल्युबल इन वाटर, सो वी कैन यूज NaOH. वी कैन आल्सो यूज KOH फॉर द सेम रिएक्शन. वी कैन आल्सो यूज Na2CO3. Na2CO3 भी चाले. तो अमाइड, दिस इज अमाइड, इट इज ट्रीटेड विथ अल्कली एंड ब्रोमीन. गर्म करना है तीनों को. ये बीच का सीओ निकल जाएगा, क्या बनेगा? RNH2 प्राइमरी अमाइन. बाय प्रोडक्ट NaBr, 4NaBr प्लस 4H2O. NaBr प्लस H2O मिलेगा. Na2CO3 प्लस H2O, 2NaBr प्लस Na2CO3 प्लस H2O. बाय प्रोडक्ट नहीं लिखते हैं तो भी गुजरात बोर्ड में मार्क काट देते हैं. बैलेंस भी होना चाहिए, बाय प्रोडक्ट भी लिखा हुआ होना चाहिए. बाकी सेंट्रल बोर्ड में तो मेन प्रोडक्ट लखो इतने चाले, बट आमा तो तुम्हारे बाय प्रोडक्ट भी खासा लखवाना है. मैं के मिसिंग हुए बे मार्क नो क्वेश्चन है हाफ एम नेम का बिना है. बैलेंस नहीं हुए, सपोज 2H2O लगता भूली गया, देन टू दे विल कट हाफ मार्क. सो ऑलवेज राइट balanced reaction with byproducts. So amide treated with alkali and bromine we get primary amine. Degradation reaction क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसमें एक कार्बन कम हो गया है. एक कार्बन सोडियम कार्बोनेट की फॉर्म में बाहर निकल गया, तो जो मेन प्रोडक्ट है उसमें इसकी कंपेरिजन में एक कार्बन कम होगा. दिस इज कॉल्ड Hoffman degradation reaction. जैसे एग्जाम्पल लिखते हैं CH3CONH2. This is called acetamide. और क्या बोलते हैं? Ethanamide. When treated with NaOH and bromine. कहीं पे NaOH और bromine दिखता है, means it is acetamide. What we have? Methylamine, sodium carbonate, 2NaBr plus H2O. This is called Hoffman bromamide reaction. Bromine and NaOH combine and form methylamine. Actually, इसकी जगह पे कई books में NaOBr भी लिखा हुआ है. ये भी correct है. अगर ऐसा लिखा है then too. NaOH और bromine मिलके गुजरात बोर्ड में तो नहीं बोलेंगे, लेकिन और कहीं competition दोगे तो उसमें NaOBr भी लिखा होता है. तो NaOBr is also Hoffman bromamide. This is bromamide. So Hoffman bromamide reaction degradation because एक कार्बन इसमें कम हो जाता है. आपने लिया इथेनामाइड और प्रोडक्ट क्या बना? मिथेनामाइड.
We can also take benzamide, CONH2. Kya naam hai iska? Benzamide. When it is treated with NaOH and bromine, what we have? Aniline. NH2 banega. Aniline. Plus sodium carbonate, NaBr, and water will be produced. Aniline will be formed. Benzenamine will be formed. So this is called Hoffmann bromide. Only reactions you are not supposed to give if it is asked. Write note of. तो आपने थोड़ो के बाद लैंग्वेज ही लिखवा एक्सप्लेनेशन नहीं है एक्सप्लेनेशन अलग थी मार्क हो बस तुम्हारी इक्वेशन एकदम सच्ची हो पर पूरा ना हो रहे तो थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देना है लाइक व्हेन अमाइड इज ट्रीटेड विथ एनएओएच ओल्ड लैंग्वेज में लिख सकते हो ट्रीटेड विथ एनएओएच एंड बीआर2 वी गेट प्राइमरी अमाइड्स एंड वन कार्बन एटम लेस प्रोडक्ट इज फॉर्म दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड डिग्रेडेशन रिएक्शन Okay, so this is called Hoffmann bromamide degradation reaction. अब हम करते हैं in-text question. Total 6 methods of preparations हमने पढ़े. Amine compounds prepared from reduction of nitro, reduction of cyanide, reduction of amide, Hoffmann bromamide degradation of amide and ammonolysis of alkyl halide. और एक special पढ़ा था. Gabriel thalamide synthesis. Clear? अब है इंटेक्स क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 13.2. इंटेक्स क्वेश्चन नंबर 13.2. राइट केमिकल इक्वेशन फॉर द फॉलोइंग कन्वर्जन पहला लिख रहा है वो CH3CH2Cl से आपको बनाना है CH3CH2CH2NH2 13.2 उसका फर्स्ट वाला वी हैव टू कन्वर्ट इथाइल क्लोराइड टू प्रोपाइल अमाइन वी हैव टू कन्वर्ट इथाइल क्लोराइड टू प्रोपाइल अमाइन इथाइल क्लोराइड से प्रोपाइल अमाइन बनाना है कैसे बनाएंगे कार्बन इंक्रीज करना है जब भी आपको कार्बन इंक्रीज करना हो साइनाइड इंट्रोड्यूस करो CN कैसे करेंगे दिस विल बी फर्स्ट ट्रीटेड विद अल्कोहलिक KCN सो वी हैव CH3CH2CN एंड KCL विल बी द बाय प्रोडक्ट इट इज अ टाइप ऑफ न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन साइनाइड न्यूक्लियोफाइल सब्स्टिट्यूट्स Cl प्रोपेन नाइट्राइल विल बी फॉर्म इथाइल साइनाइड इज फॉर्म अब इससे ये कैसे बनाएंगे रिडक्शन लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ये याद नहीं आए तो हाइड्रोजन निकल ये भी याद नहीं आए तो सोडियम और इथेनॉल कुछ तो याद आएगा ऑल थ्री आर रिड्यूसिंग एजेंट्स एनी वन वी कैन यूज फॉर कन्वर्टिंग इथाइल क्लोराइड टू प्रोपेनामाइन फर्स्ट वी हैव टू कन्वर्ट इट इनटू इथाइल साइनाइड हर चीज का नाम लिखना है दिस इज प्रोपेन नाइट्राइल एंड दिस विल बी प्रोपाइल अमाइन सेकंड कन्वर्ट करने बोल रहा है बेंजाइल क्लोराइड टू बेंजाइल अमाइन सेम है इसी तरीके का है पहले अल्कोहलिक KCN के साथ ट्रीट करना है फिर रिडक्शन करना है वो आप होमवर्क में करोगे बेंजाइल क्लोराइड टू बेंजाइल अमाइन Clear? Next question. Write structures and IUPAC names of 13.3 I am talking about. The amide which give propanamine by Hoffmann bromamide reaction. 13.3. First one. Kya keh raha hai? Write the reaction ya give the name of compound, IUPAC name of the compound which gives propanamine by Hoffmann ब्रोमेमाइड रिएक्शन कौन सा रिएजेंट अगर आप NaOH और ब्रोमीन के साथ रिएक्ट कराओगे तो आपको प्रोपेनामाइन मिलेगा आपको ये बनाना है प्रोपेनामाइन बाकी बाय प्रोडक्ट्स हैं NaOH सॉरी NaBr Na2CO3 plus 2H2O
ये नहीं लिखना हमको क्या एक्स लेंगे कि हमको प्रोपेन अमाइन मिले। तो अभी हमने पढ़ा था कि हॉफमैन ब्रोमेमाइड रिएक्शन में एक कार्बन कम हो जाता है, वन कार्बन लेस, तो प्रोपेन अमाइन बना हुआ है तो कई अमाइड लेव पड़े, ब्यूटेन अमाइड लेव पड़े। सो द कंपाउंड विल बी CH3, CH2, CH2, CONH2। इफ यू टेक ब्यूटेन अमाइड, ब्यूटेन अमाइड आईयूपीएसी नेम लिखने बोल रहा है, देन वी विल हैव प्रोपाइल अमाइन। रिएक्शन का नाम ही डिग्रेडेशन है, डिग्रेडेशन मतलब एक कार्बन कम हो जाएगा। तो अगर एक कार्बन कम हो जाएगा प्रोडक्ट बनेगा प्रोपाइल अमाइन और लेना क्या पड़ेगा, ब्यूटेन अमाइड। उसी का सेकेंड देखिए, द अमाइन प्रोड्यूस बाय हॉफमैन डिग्रेडेशन ऑफ बेंजामाइड, वो अभी अपन ने लिखा। बेंजामाइड का अगर हॉफमैन डिग्रेडेशन रिएक्शन करें तो कौन सा प्रोडक्ट मिलेगा, तो बेंजामाइड को अगर अपन रिएक्शन करेंगे तो एनिलीन मिलेगा, अभी हमने रिएक्शन लिखा था वो, ठीक है। थर्ड वन, ओनली टू आर गिवन और बोथ वी हैड डन। नेक्स्ट 13.3 इन टेक्स्ट क्वेश्चन, कन्वर्ट बेंजीन टू एनिलीन, क्या बनाना है, बेंजीन टू एनिलीन। इन टेक्स्ट में 13.3 एग्जांपल था, फर्स्ट वी हैव टू कन्वर्ट बेंजीन टू एनिलीन। कैसे बनाएंगे, अगर दो स्टेप बोला है तो दो स्टेप में बना सकते हैं। ये बेंजीन, पहले इसका नाइट्रेशन कर दीजिए, कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 इन प्रेजेंस ऑफ कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4, प्रोसेस का नाम है नाइट्रेशन, वाटर बाय प्रोडक्ट, मेन प्रोडक्ट क्या बनेगा, नाइट्रोबेंजीन। एंड फिर नाइट्रोबेंजीन का तो रिडक्शन हमको पता है, लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड ले सकते हैं, FeHCl ले सकते हैं, कोई भी एक लो आप, दिस और दिस, द प्रोडक्ट विल बी एनिलीन। सो एंड 2H2 विल बी बाय प्रोडक्ट, सो बेंजीन टू नाइट्रोबेंजीन, नाइट्रोबेंजीन टू एनिलीन। और एक मेथड से बना सकते हो, बेंजीन टू क्लोरोबेंजीन एंड देन अ मोनोलिसिस ऑफ क्लोरोबेंजीन विल गिव एनिलीन, जो आपको याद है, एनी मेथड वी कैन फॉलो। सो बेंजीन टू नाइट्रोबेंजीन इज कॉल्ड नाइट्रेशन, सेकेंड स्टेप इज कॉल्ड रिडक्शन। एम आज सेकेंड आई पूछे, बेंजीन टू NN डाइमिथाइल एनिलीन, सेकेंड इज बेंजीन टू NN डाइमिथाइल एनिलीन। स्ट्रक्चर आना चाहिए, NN डाइमिथाइल एनिलीन એટલે ઉપર NH2 એટલે એનિલીન કહેવાય, અને NN ડાઇમિથાઇલ એટલે અહીંયા બે મિથાઇલ ગ્રુપ હોય, NN ડાઇમિથાઇલ એનિલીન। સ્ટાર્ટ કરવાનું બેન્ઝીન માંથી અને બનાવવાનું NN ડાઇમિથાઇલ એનિલીન। હાઉ ટુ પ્રિપેર, હાઉ ટુ પ્રિપેર બેન્ઝીન ટુ NN ડાઇમિથાઇલ એનિલીન, કેસે બનાયેંગે, પહેલે આપ બેન્ઝીન સે એનિલીન બનાઈએ ઇસ તરીકે સે, पहला बेंजीन टू नाइट्रोबेंजीन, नाइट्रोबेंजीन टू एनिलीन, आई थी आई सुधी तो बनी जैसे आम थी। अब मेथड छे ई प्रमाणे तमारे बनावी लेवानुं, लखेलुं छे ने एवी रीतना बेंजीन टू एनिलीन। अब बात आती है एनिलीन से एनएन डाइमिथाइल एनिलीन कैसे बनाएंगे, तो आपको इसमें अल्काइलेशन मिथाइल आयोडाइड ऐड करना है, HI बाहर आ जाएगा, पहले एन मिथाइल एनिलीन बन जाएगा अल्काइलेशन, फिर एक बार और मिथाइल आयोडाइड ऐड कर दीजिए या क्लोराइड ले लीजिए, HI बाहर आ जाएगा, NN डाइमिथाइल एनिलीन बन जाएगा। उसने लिखा नहीं है कि कितने स्टेप्स में कंप्लीट करना है, वी कैन कंप्लीट इट इन एनी स्टेप। सो फर्स्ट बेंजीन टू एनिलीन, वो ऊपर जो बनाया वैसे ही, पहले बेंजीन से नाइट्रोबेंजीन, फिर नाइट्रोबेंजीन से एनिलीन, और उसके बाद
एनिलिन का आपको अल्काइलेशन करना है, अभी हमने पढ़ा था मोनोलिसिस, मिथाइल आयोडाइड विल गिव्स एन मिथाइल एनिलिन, नाम लिखना एन मिथाइल एनिलिन एंड दिस वुड बी एनएन डाइमिथाइल एनिलिन। और अगर आप आईयूपीएसी नेम लिख रहे हो तो एनिलिन की जगह पे क्या लिखोगे, बेंजीनामाइन। सो एन मिथाइल बेंजीनामाइन एनएन डाइमिथाइल बेंजीनामाइन, क्लियर। नाउ द थर्ड वन, थर्ड इज सीएल सीएच टू फोर एंड सीएल, दिस इज द थर्ड वन। Cl, CH2, 4 and Cl. क्या नाम होगा इसका? 1,4 डाइक्लोरो ब्यूटेन। CH2, 4 का मतलब होता है बीच में CH2, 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 चार बार। इससे हमको बनाना है हेक्सेन 1,6 डायमाइन। क्या बनाना है? हेक्सेन 1,6 डायमाइन, मतलब NH2 6 कार्बन, 3, 4, 5 and 6 and पची एनर्जी आ बनाना है हेक्सेन 1,6 डायमाइन। हमारे पास टोटल चार ही कार्बन है, हमको इन चार को 6 कार्बन में चेंज करना है। क्या करेंगे? सबसे पहले केसीएन के साथ अल्कोहलिक केसीएन पोटेशियम साइनाइड, सो दिस 2 मोल्स वी हैव टू यूज, 2 KCl 12 आ गया, जैसे टर्मिनल ऊपर CN आ गया, जैसे NC CH2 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 चार तो बताज अने CN, फिर आप इसका रिडक्शन कर दीजिए, लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड साइनाइड विल बी कन्वर्टेड इनटू अमाइन। क्या नाम होगा इसका? हेक्सेन डाइनाइट्राइल, हेक्सेन डाई नाइट्राइल। 1,6 लिखने की जरूरत नहीं है हम इसको, क्योंकि टर्मिनल पे ही होते हैं हमेशा CN, तो ऑलवेज CN विल बी अ टर्मिनल ओनली, सो इट इज हेक्सेन नाइट्राइल। क्लियर स्टूडेंट्स? दीज आर द कन्वर्जन्स, आपको समझ आ गया होगा। दो होमवर्क में लिख दीजिए, वो होमवर्क में करना। क्वेश्चन नंबर 1, कन्वर्ट एसिटिक एसिड एसिटिक एसिड टू मिथाइल अमाइन, कन्वर्ट एसिटिक एसिड टू मिथाइल अमाइन, होमवर्क में करना है आपको। एंड सेकेंड सेकेंड बेंजामाइड, बेंजामाइड टू एन इथाइल एनिलिन, बेंजामाइड टू एन इथाइल एनिलिन एंड दिस शुड बी इन टू स्टेप, ये आपको टू स्टेप में खत्म करना है। एसिटिक एसिड टू मिथाइलामाइन एंड बेंजामाइड टू एन इथाइल, जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे ऐसे कन्वर्जन्स की या कंप्लीट द रिएक्शंस का उतना फायदा होगा। अब बेटा बेटा खाली वाचवा थी याद न हो रहा है, पर अगर इतना तुम्हें सॉल्व करो तो तुमने बताया। सो 3 होमवर्क, 3 क्वेश्चन इन होमवर्क आई हैव गिवन यू, जस्ट कंप्लीट इट एंड रिमेंबर ऑल द रिएक्शन, प्रैक्टिस करो। एनी टुमारो विल डू फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ अमाइन कंपाउंड्स। ओके ओके बेटा, बाय।